friend, this is Fida Khan and you are watching Civil Engineering Basic for you। तो दोस्तों आज हम आपके सामने हाज़िर है एक नए टॉपिक और एक नए वीडियो के साथ। और दोस्तों आज हमारे साइट पे स्लैब की कंक्रीट हो रही है। जिस तरह पिछले वीडियो में हमने आपको दिखाया था कि हमारी कंक्रीट पंप के ज़रिए हो रही थी, तो इस वीडियो में भी हम आपको दिखा रहे हैं कि ये कंक्रीट भी हमारी कंक्रीट पंप के ज़रिए ही हो रही है। तो पंप के ज़रिए कंक्रीट करवाने से हमारा ये फ़ायदा होता है कि टाइम बहुत कम लगता है बनिस्बत जब हम मैनुअली कंक्रीट करवाते हैं लेबर के ज़रिए, तो उसमें टाइम हमारा बहुत वेस्ट होता है। और मेरी अपनी राय ये है कि अगर आपके पास पंप अवेलेबल हो और आपके पास पंप खड़ा करने की जगह मौजूद हो तो फिर पंप से भराई करवाना बेस्ट है। इस तरह जैसा कि हमारे साइट पे भराई होती रहती है, कभी कभार पंप मुयसर नहीं होता, हम लेबर से भी भराई करवा लेते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हो, ये पंप का बूम जो होता है ये दो बंदों ने पकड़ा होता है, क्योंकि अकेले पकड़ना मुश्किल होता है। और जिधर जिधर आपको कंक्रीट चाहिए होता है, मिस्त्री को कंक्रीट चाहिए होता है, उधर आपको उस मुताबिक कंक्रीट डालता रहता है। तो आगे जिधर जिधर माल डालना होता है उधर ये लोग माल डालते हैं। पीछे से आपको जो हम साइड ज़बान में इसको पोड़ा कहते हैं, तो लेबर लगे होते पोड़े से उसको लेवल कर रहे होते ताकि मिस्त्री के लिए आसानी हो, पट्टी मारने के लिए आसानी हो। पीछे से मिस्त्री पट्टी मारते रहे और मिस्त्री लेवल करता रहे। और इसी तरह वाइब्रेटर वालों की भी डिप्टी लगाई होती है कि जिधर जिधर बीम आ रहा हो या स्लैब में जिधर माल डलता रहे उधर वो वाइब्रेटर चलाए ताकि कोई एरर ना आ सके। तो वाइब्रेटर चलाने का मकसद यही होता है कि माल जो हमारा कंक्रीट होता है वो प्रॉपर अपनी जगह तक पहुंच जाए। क्योंकि बाज़ औक़ात आपने देखा होगा जो बड़े साइज़ के एग्रीगेट अगर स्टील में बीच में फंस जाता है तो फिर माल नीचे जाने नहीं देता, और जब उस शटरिंग खुलने के बाद फिर हनी कोमिंग नज़र आती है। और वाइब्रेटर चलाने का भी एक लिमिट होता है। इस तरह नहीं कि आप अगर बीम में आपने वाइब्रेटर रख दिया और फिर निकालने नहीं दे रहा हो, जैसे चलाते रहो और नीचे से आपका शटरिंग ही खुल जाए, सारा माल वेस्ट हो जाए। तो ये वाइब्रेटर चलाना भी एक लिमिट में होता है। और ये वाइब्रेटर सुपरवाइज़र की निगरानी में चला जाता है। जैसे कि साइड सुपरवाइज़र खड़ा होता है, वो आपको बताता रहता है, उसकी निगरानी में सब काम होता है। क्योंकि बाद में अगर शटरिंग खुलने के बाद कोई हनी कोमिंग आए, शटरिंग का कोई एरर आए, तो ये सब रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है सुपरवाइज़र की होती है, उससे पूछी जाती है कि आपने प्रॉपर चेकिंग नहीं की। और जितने भी मेरे फ्रेश दोस्त हैं जो अभी डी कर रहे हैं, जो भी डिप्लोमा फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर जिन्होंने अभी तक साइट ज्वाइन नहीं किया हो, तो उनको मैं ये एडवाइस देना चाह रहा हूँ कि ये वीडियोस ज़रूर देखा करें। क्योंकि अगर कल आप साइट ज्वाइन कर लो तो आपको बहुत सी चीज़ों के बारे में पहले से नॉलेज मौजूद होगी। तो दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन दबाना नहीं भूलिए ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आपको जल्द मिल सके।